सबसे पहले छींक जो आई थी तो वो किसको आई थी? देखें, दुनिया में सबसे पहले जो छींक आई तो वह हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सबसे पहले दुनिया के अंदर छींक आई थी। और छींक किस तरह से आई कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बनाया गया, आपका पुतला तैयार किया गया, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हवा को, इस रूह को हुक्म फरमाया, ए रूह हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अंदर दाखिल हो जा। जब रूह हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अंदर दाखिल हुई और जब वो नाक के रास्ते पहुंची तो हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उस वक्त में छींक आई।